एक बहुत ही हम स्मार्ट डेयरी फार्म में आए थे और वहाँ पे देखिए गोबर निकालने के लिए क्या बढ़िया सिस्टम किया गया है। ट्रैक्टर आगे खींचते हुए जाता है, ये देखिए कंटिन्यू खींचते हुए जाता है और खींचते हुए सीधा एंड पे जाता है और गिरा देता है। इससे क्या होता है कि जो घंटों लगते हैं गोबर निकालने के लिए वो सेकंडों में हो जाता है। तो है ना कमाल का सिस्टम यहाँ पे दोस्तों। नीचे जो है सीमेंट का सेक्शन है ताकि वो खराब नहीं होता। और निकाल जाने के बाद ये देखिए ट्रैक्टर को बस 2 बार चलाना पड़ेगा, एक बार इधर और एक बार इधर। पूरा गोमूत्र भी है वो भी निकल जाता है पूरा का पूरा ये लोडर से। अच्छा लगा हो तो शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना।